अरे इसको फिर से खांसी हो गई। डॉक्टर साहब, दरअसल ये दूध पीना पसंद नहीं करता, लेकिन ये दही रोजाना खाता है, इसीलिए खांसी होती रहती है। जी नहीं, ये एक कॉमन मेडिकल मिथ है। मॉडर्न मेडिसिन के हिसाब से ये वैज्ञानिक तथ्यों से प्रमाणित नहीं है। ऐसी पुराने समय से चलती आ रही कही-सुनी धारणाओं से निकलना जरूरी है। अगर आप बीमार पड़ने के सही कारणों को ही नहीं जानेंगे तो उससे बच कैसे पाएंगे, बताइए। अरे दही तो एक न्यूट्रिशियस फूड आइटम है, इसका खांसी से कोई संबंध नहीं है।